आपको नॉलेज इसको रिवाइज कर रहे हैं, तो आपके अंदर एक आपको जो है ना मोरल बड़ा हाई हो जाएगा, तो आप इजीली रिकॉल कर लेंगे। तो इसलिए कोशिश करेंगे अभी से, अगर जो लोग खुद नोट्स बना रहे हैं तो कोशिश करेंगे कम से कम स्पेस में मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन लिखने की कोशिश करें आप, ठीक है। तो इसको ज़्यादा एलेबोरेट करने की कोशिश मत करें, इसको कम्पेक्ट करने की कोशिश करें और साफ सुथरा लिखने की कोशिश करें, कम्पेक्शन में आप इसको लेके आए, ठीक है। हम बात करें वीएसजी का मर्मर एक तो देख लिया ना आपने, अब और से देखें वीएसजी में सेकंड मर्मर क्या हो, जब ब्लड ज़्यादा यहाँ से यहाँ पे आएगा तो यहाँ से गुजरेगा ना, तो कौन सा मर्मर प्रोड्यूस करेगा, फंक्शनल फ्लो मर्मर, इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, मिड सिस्टोलिक मर्मर एट पल्मोनिक एरिया होगा ना, तो लिख लीजिए आप। तो सेकंड मर्मर इसमें क्या सुनाई देगा, फंक्शनल फ्लो मर्मर, इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। एक ही चीज़ का तीन नाम है, याद है ना आपको, इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, या थर्ड नेम क्या होगा, मिड सिस्टोलिक मर्मर। तो अगर एक सिनेरियो में ये दो मर्मर इकट्ठी हो तो आपके इसमें डिफरेंशियल क्या आएगा, वीएसटी, ठीक है। वैसे तो ये मर्मर और किसमें देखा था आपने, ये वाला मर्मर, ये मर्मर इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर, और ये कहाँ पे नोट किया था, पल्मोनिक एरिया, एट पल्मोनिक एरिया। तो पल्मोनिक एरिया पे इससे पहले ऐसा मर्मर देखा था आपने, यस, पल्मोनरी वेव सिनोसिस में। तो पल्मोनरी वेव सिनोसिस के अंदर भी यही मर्मर होगा, और वीएसजी के अंदर भी ये मर्मर है। डिफरेंस क्या है, पल्मोनरी वेव सिनोसिस में ये वाला मर्मर नहीं था, वीएसजी में इसके साथ ये वाला मर्मर होगा। क्लियर हो गया आपको। अब हम बात करेंगे मर्मर्स एट एओर्टिक एरिया, हेडिंग लीजिए मर्मर्स एट एओर्टिक एरिया। अब लास्ट है मर्मर्स एट एओर्टिक एरिया। मर्मर्स एट एओर्टिक एरिया, अब देखिए एओर्टिक एरिया में मर्मर को होगा, नंबर 1 लिख लीजिए आप, नंबर 1 लिख लीजिए पल्मोनरी एओर्टिक वेल्व, रिगर्जिटेशन, एओर्टिक वेल्व रिगर्जिटेशन। तो मर्मर एट एओर्टिक एरिया पे पहला मर्मर कौन सा मिलेगा आपको, एओर्टिक वेल्व रिगर्जिटेशन। अब कैलकुलेट करके बताएं इस मर्मर का नाम क्या होगा। पहला क्वेश्चन क्या करेंगे अपने आप से, मर्मर प्रोड्यूस कब होगा, आंसर क्या आएगा, जब ये रिगर्जिटेट करेगा। अब आप अपने आप से पूछेंगे ये रिगर्जिटेट करेगा कब, सिस्टली में, डायस्टली में। डायस्टली किस फेज में, अर्ली, मिड या लेट, अर्ली में ना। तो जब अर्ली में होगा तो सारा ब्लड एक दफ़ा ही नीचे आ जाएगा, तो मर्मर का नाम क्या होगा, तो लिखिए अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। अर्ली डायस्टोलिक मर्मर, ठीक है। देखिए कुछ भी मुश्किल नहीं है, इजीली आप हर चीज़ को कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। हम नेक्स्ट क्या से और आपके पास, नेक्स्ट क्या आपके पास, नंबर 2 एओर्टिक वेल्व स्टेनोसिस, एओर्टिक वेल्व स्टेनोसिस। अब बताएं फर्स्ट क्वेश्चन क्या करेंगे आप, मर्मर प्रोड्यूस कब होगा। तो आंसर क्या करेंगे आप, जब ब्लड यहाँ से पास करेगा। पास कब करेगा, जब ये ओपन होगा। ओपन कब होगा, सिस्टली में। सिस्टली किस फेज में, तो मर्मर का नाम क्या होगा, मिड सिस्टोलिक मर्मर। मिड सिस्टोलिक मर्मर। नंबर 3, अब एओर्टिक एरिया पे नंबर 3 मर्मर कौन सा होगा, HOKM, हुक्म। हुक्म, अब देखिए ये आपके पास हुक्म है ना, देखिए ये हुक्म है, हाइपरट्रॉफिक ऑब्स्ट्रक्टिव कार्डियोमायोपैथी। और देखिए इस हाइपरट्रॉफिक मायोकार्डियम ने ये आउटलेट को ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया ना, तो अब अपने आप से पूछेंगे इसका मर्मर प्रोड्यूस कब होगा, जब ब्लड यहाँ से पास करेगा। ब्लड ने यहाँ से पास करना कब है, सिस्टली या डायस्टली में, सिस्टली में। और सिस्टली किस फेज में पास करने, मिड में, तो मर्मर का नाम क्या होगा,
मिड सिस्टोलिक मर्मर। तो इसका मर्मर भी क्या होगा? मिड सिस्टोलिक मर्मर। अब गौर से देखिए आप, एओर्टिकल स्टेनोसिस हो या हुक्म, दोनों का मर्मर सेम है और दोनों का मर्मर का एरिया भी सेम है, दोनों का मर्मर की टाइप भी सेम है और एरिया भी सेम है। तो दोनों को डिफरेंशिएट कैसे करेंगे अभी बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट नंबर 4, हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन। हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन। अब देखिए हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन कौन कौन सी है एओर्टिक एरिया से? अभी कुछ देर पहले लिखवा के आया, एनीमिया, प्रेगनेंसी, वेट बेरी, डिफ्यूज पेजियल डिजीज ऑफ द बोन और हाइपरथायराइडिज्म, यही 5 कंडीशन लिखी थी ना। इन 5 कंडीशन में क्या होगा? ब्लड यहाँ से ज्यादा पास करेगा, वेल इज नॉर्मल बट फ्लो इज एबनॉर्मल, यही होगा ना। और ब्लड पास कब करेगा? सिस्टली में। किस फेज में? मिड सिस्टली में। तो मर्मर का नाम क्या होगा? मिड। इसमें भी यही मर्मर मिलेगी, इसमें भी यही मर्मर मिलेगी, मिड सिस्टोलिक मर्मर। तो इसका मतलब है मिड सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया के कितने डिफरेंशियल्स होंगे? 7। देखिए अगर आपसे कहा जाए पेशेंट इज हैविंग मिड सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया, पहला डिफरेंशियल एओर्टिकल स्टेनोसिस, सेकंड हुकम, थर्ड एनीमिया, प्रेगनेंसी, वेट बेरी, डिफ्यूज पेजियल डिजीज ऑफ द बोन और हाइपरथायराइडिज्म, मिला के 7 हो गए ना आपके, 5, 6 और 7। तो आज के बाद अगर ये कहा जाए पेशेंट इज हैविंग मिड सिस्टोलिक मर्मर और इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया, ये 7 डिफरेंशियल आपके जेब में आने चाहिए। अब मुझे बताइए इन 7 डिफरेंशियल को 1 by 1 आपने रूल आउट करना है ना। अब मुझे बताइए कैसे रूल आउट करेंगे? अगर आपसे कहा जाए पेशेंट एनीमिक है और मिड सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया, तो फंक्शनल फ्लो मर्मर बिकॉज ऑफ एनीमिया। अगर आपसे कहा जाए पेशेंट हाइपरथायराइडिज्म का पेशेंट है और उसमें मिड सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया, तो बताएंगे बिकॉज ऑफ हाइपरथायराइडिज्म। अगर आपसे कहा जाए पेशेंट प्रेग्नेंट है और उसको मिड सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया, तो कहेंगे बिकॉज ऑफ प्रेगनेंसी। अगर आपसे कहा पेशेंट को वेट बेरी है और ये मर्मर आपको सुनाई दे रही, तो कहेंगे बिकॉज ऑफ वेट बेरी। और आपसे कहा जाए पेशेंट को डिफ्यूज पेजियल डिजीज ऑफ द बोन, तो आप कहेंगे उसकी वजह से। हो गया ना। देखिए वेट बेरी, हाइपरथायराइडिज्म, एनीमिया, प्रेगनेंसी, डिफ्यूज पेजियल डिजीज ऑफ द बोन, वो हिस्ट्री एग्जामिनेशन में मालूम हो जाएगा ना। अगर इनमें से 5 की कोई हिस्ट्री नहीं है, ना एनीमिया की कोई हिस्ट्री है, ना प्रेगनेंसी की कोई हिस्ट्री है, ना आपके पास वेट बेरी की हिस्ट्री है, ना डिफ्यूज पेजियल डिजीज ऑफ द बोन की हिस्ट्री है, ना हाइपरथायराइडिज्म का साइन सिम्टम है, फिर डिफरेंशियल क्या होगा? फिर ये 2 डिफरेंशियल होंगे। अब इन दोनों को कैसे डिफरेंशिएट करें? देखिए जब आपके पास ये 5 जो डिसऑर्डर्स है उनकी हिस्ट्री नहीं है, तो फिर आपके पास ये 2 बचे ना। अब इन दोनों को डिफरेंशिएट कैसे करें? आप देखिए डायग्राम गौर से देखिए। अगर आपने इन दोनों को डिफरेंशिएट करना हो तो देखिए आपने कल एक बात नोट की थी कि अगर आपने राइट साइडेड मर्मर्स को एसेंचुएट करवाना हो तो बताएं ड्यूरिंग इंस्पायरेशन हो या एक्सपायरेशन हो। कल मैंने बात की थी अगर आपने राइट साइड मर्मर को एसेंचुएट करवाना तो यहाँ का वीनस रिटर्न बढ़ा दें। जब यहाँ पे वीनस रिटर्न बढ़ेगा तो ज़्यादा ब्लड जब यहाँ से पास करे तो मर्मर एसेंचुएट कर देगी, बात की थी ना। और यहाँ के वीनस रिटर्न बड़ा कब था? इंस्पायरेशन या एक्सपायरेशन पे? इंस्पायरेशन पे ना। तो अगर आपने राइट साइडेड मर्मर्स को एसेंचुएट करना तो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, और अगर आपने लेफ्ट साइडेड मर्मर्स को एसेंचुएट करना तो ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। तो इसका मतलब जब पेशेंट एक्सपायरेशन करेगा तो आप उसके जब लंग्स कोलैप्स करेंगे तो ब्लड आपके यहाँ पे ज़्यादा आएगा। जब ब्लड ज़्यादा यहाँ से पास करे बताएं एओर्टिकल स्टेनोसिस का मर्मर क्या हो जाएगा? इंटेंसिटी में इंक्रीज हो जाएगा। पढ़ा था ना आपने, लेफ्ट साइडेड मर्मर्स विल एसेंचुएट ऑन एक्सपायरेशन, कल बात की थी ना। अब गौर से देखिए अगर आपको यहाँ पे मर्मर मिल रहा हो मिड सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया और ये 5 डिसऑर्डर की हिस्ट्री है तो आपके ये 2 डिफरेंशियल होंगे। अब इसको डिफरेंशिएट करने के लिए पेशेंट से कहेंगे जी लंबा सा गहरा सांस बाहर निकाल के रोक लें। और आपकी स्टेथोस्कोप कहाँ पे होगी? डायफ्राम कहाँ पे होगा आपका? A1 एरिया पे होगा। A1 एरिया पे आपके डायफ्राम होगा। पेशेंट से कहेंगे लंबा सा गहरा सांस बाहर निकाल के रोक लें, वीनस रिटर्न यहाँ का बढ़ेगा और वीनस रिटर्न बढ़ने से जब ज़्यादा ब्लड यहाँ से पास करेगा बताएं मर्मर की इंटेंसिटी क्या होगी? इंक्रीज। और अगर इस मर्मर की इंटेंसिटी इंक्रीज हो ऑन एक्सपायरेशन एओर्टिक स्टेनोसिस। अब हुक्म में क्या होगा सुनिए। देखिए जब आपका ड्यूरिंग एक्सपायरेशन वीनस रिटर्न टू द राइट हार्ट इंक्रीज करे, गौर से देखिएगा, बड़ा सीधा सा आंसर इसका। ड्यूरिंग एक्सपायरेशन जब वीनस रिटर्न टू द राइट लेफ्ट हार्ट आपका इंक्रीज होगा तो बताएं ये जो आपकी ये पहले ये स्पेस है ना, जब ब्लड ज़्यादा है बताएं ये अप्रोक्सीमेट ये दूर हो जाएगी। ये जो ऑब्स्ट्रक्शन है ये और वर्स होगी या इंप्रूव होगी? देखिए खामोश क्यों हो गए? सिंपल से मुझे बताएं जब यहाँ पे ब्लड ज़्यादा आएगा, जस्ट अ मिनट, जब ब्लड यहाँ पे ज़्यादा आएगा
तो ये जो इसकी वॉल है ये इसके पास आएगी या दूर चली जाएगी? दूर चली जाएगी ना। बताएं जब दूर चली जाएगी तो बताएंगे ऑब्स्ट्रक्शन इंप्रूव हो गई या वर्स हो गई? कम हो गई ना। कम होने को ही इंप्रूवमेंट कहेंगे ना। और जब ये ऑब्स्ट्रक्शन कम होगी तो आवाज़ क्या होगी? कम हो जाएगी। यानी कि इन दोनों को डिफरेंशिएट करना हो तो पेशेंट से कहेंगे लंबा सा गहरा सांस बाहर निकाल के रोक लें आप। तो जब लंबा सा गहरा सांस बाहर निकाले तो एक्सपायरेशन, और एक्सपायरेशन में यहाँ का वीनस रिटर्न बढ़ेगा, और वीनस रिटर्न बढ़ने से इसका मर्मर एसेंचुएट करेगा, इसका मर्मर डिक्रीज हो जाएगा। तो अगर आपसे कहा जाए पेशेंट इज हैविंग मिड सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया एंड दैट विल एसेंचुएट ऑन एक्सपायरेशन, तो जेहन में क्या आएगा? एओर्टिक स्टेनोसिस। और आपसे कहा जाए मिड सिस्टोलिक मर्मर एट एओर्टिक एरिया विल डिक्रीज इन इंटेंसिटी ऑन एक्सपायरेशन, तो जेहन में क्या आएगा? हुक्म। पॉइंट समझ में आ गया आपको? तो ये टोटल आपके पास मर्मर से, और इसका मर्मर पीडीए का मर्मर क्या होगा? मशीनरी मर्मर। मोर इन इंटेंसिटी इन सिस्टली एंड लेस इन इंटेंसिटी इन डायस्टली। तो ये टोटल नंबर्स हैं। तो देखिए अगर आपने कार्डियक साइकिल प्रॉपर्ली अंडरस्टैंड कर ली है तो कार्डियक साइकिल को अंडरस्टैंड करने के बाद क्या होगा? अब हर मर्मर को इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए मैंने हर चीज़ को लिखा दिया ना मैंने। अब जस्ट मैं प्रैक्टिस के तौर पर 3-4 मर्मर्स आपसे पूछूंगा, उसको हम ऑफ करते हैं। अच्छा मुझे बताइए, अगर मैं आपसे कहूँ जी पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस का मर्मर, रिटर्न नहीं सुनाना मुझे, आपने अपने आप से क्वेश्चन करने हैं फिर आंसर करना है आपने। डायग्राम आपको देखते जाएं। देखिए जब भी आपने मर्मर कैलकुलेट करना हो तो ये डायग्राम जेहन में लेके आप जेहन में लेके आएंगे, आप इसके बगैर आंसर नहीं कर पाएंगे आप। देखिए ये डायग्राम सामने होगी, आपके पास कार्डियक साइकिल का कॉन्सेप्ट होगा, उसको रिकॉल करके फिर आप आंसर कर पाएंगे आप। देखिए मैंने रैंडमली आपसे पूछे कि पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस का मर्मर कौन सा मर्मर होगा? क्या होगा? मिड सिस्टोलिक मर्मर एट पल्मोनिक एरिया। अच्छा रट्टा सुनाई या कैलकुलेट किया आपने? मैं एक चीज और कैलकुलेट करवा दूं आपसे। अगर मैं आपसे कहूँ ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन का मर्मर प्रोड्यूस कब होगा? जब रिगर्जिटेट करेगा। कब करेगा? सिस्टली या डायस्टली में? सिस्टली में। सिस्टली की किस फेज में? अर्ली में। तो ब्लड पहली फेज में भी, दूसरी में भी और तीसरी में भी, तो मर्मर का नाम क्या होगा? पैनसिस्टोलिक मर्मर। कैलकुलेट कर लेंगे ना आप? मुश्किल तो नहीं है ना? तो आज स्टॉप करें फिर यहाँ पे, इंशाल्लाह फिर मंडे को मुलाकात करेंगे। फिर मंडे में इंशाल्लाह बात करेंगे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के बारे में। थैंक यू सो मच।